नमस्कार मित्रों, हाउ आर यू? स्टडिंग सॉम और नॉट? इफ नॉट, लेट अस स्टार्ट डूइंग इट फ्रॉम टुडे. लेट अस लर्न स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल विथ वर्मा सर. ऑल व्यूअर्स प्लीज ब्रिंग पेन, कैलकुलेटर एंड नोटबुक विथ यू. इफ यू हैव नॉट ब्रिंग इट, प्लीज पॉज द वीडियो एंड ब्रिंग इट. वी विल वेट फॉर 10 seconds. Good, ready? Okay, so today we will cover slope and deflection topic by Macaulay's method. Actually, this topic is common for both civil and mechanical engineering students. For civil, they are having in structural analysis subject, and for mechanical, it is unit number 4, which is deflection of beam. So today we will going to cover the 6 marks from the exam, and we are going to cover theory, numericals and the applications. Today we will see the induction, concept of deflection, concept of slope, the various equations associated with it, sign conventions used for slope and deflection, and we will cover 2 numericals today with 1 or 2 numerical as a homework. So let us start with it. So this is a simply supported beam having 2 supports at A and B. Now let us start with a deflection topic first. Suppose some load is acting on the beam. Because of it, what happens? Suppose a load is acting here, so beam will get deflected because of that load. So you just see that actual axis of the beam get shifted to the vertical direction, and that is nothing but a D point. So same is the definition of the deflection. It is an perpendicular distance measured from the axis of the beam. So now you see, this is the axis of the beam. If a load is applied on it, what happens? It will deflect it and it is perpendicular. Got it? Same way, you can calculate the deflection at this point also. So this C will give you. Same way, if I want a deflection at this point, I will simply measure this height. It will give me the deflection. Got it? So this is about your deflection. Now what is slope? Slope is nothing but this is a deflection curve, correct? So now what is slope? Slope is nothing but a tangential line to the deflection curve. See, suppose if I want a deflection at this point, I will draw a tangent to this curve, so it become a deflection of it. Similarly, you just see this A point, this is a slope line which is tangent. If I want at C, what I will do? I will plot a tangent to this. If I want at this, what I will do? I will simply draw a tangent and just measure this angle with horizontal line. Got it? So tell me, what is a deflection? What is the slope at D? So it is 0. Just see, I have drawn a tangent and its angle measured with respect to horizontal is 0 degree. So what is the slope? Slope is an angle measured with horizontal axis and a tangent drawn in a deflection curve. Got it? So next. So this is a simply supported beam. Similarly, we have another beam, So next is this cantilever. Many people understood, na? This is a cantilever. Otherwise, few says, no, this is not cantilever, it is not fixed. Yes, it is fixed.
मोस्ट ऑफ टाइम्स यू हैव सीन द कैंटिलीवर इज फिक्स्ड एट दिस साइड बट नाउ वी हैव दिस ऑन द राइट हैंड साइड बट इट इज ऑल्सो कैंटिलीवर डू नॉट गेट कन्फ्यूज सो वॉट इज द डिफ्लेक्शन सो टेल मी वॉट इज द डिफ्लेक्शन एट ए पॉइंट दिस डिस्टेंस वाई वॉट इज द डिफ्लेक्शन एट बी एनीबडी थिंक थिंक इट इज जीरो करेक्ट वाई द डिफ्लेक्शन इज जीरो बिकॉज इट इज फिक्स एट दिस एंड सो जस्ट राइट डाउन दिस इंपॉर्टेंट पॉइंट डिफ्लेक्शन एट सपोर्ट्स आर जीरो एंड इट इज रिप्रेजेंटेड बाय स्मॉल वाई स्लोप इज रिप्रेजेंटेड बाय डी वाई बाय डी एक्स डेरिवेटिव हियर वी हैव रिटन हियर थीटा इट इज ऑल्सो मेजर्ड विद थीटा ऑल्सो बिकॉज इट्स एन एंगल बट इन दिस मेथड वी विल यूज डी वाई बाय डी एक्स अंडरस्टूड सो दिस इज अ कैंटिलीवर बीम before going to this topic let me cover one basic term that is beams and support many of the student are in confusion ki what is beam what is support what are the different type of beam let me complete it shortly so that it will take it long for the complete syllabus so tell me what is this it's a simply supported beam correct it is it's having support at two ends it's a cantilever earlier was also a cantilever this is also a cantilever it is fixed earlier it was fixed at this end now this is fixed from at this end so it is also a cantilever understood now third this you know actually this one is overhang so overhang are of three type first see three type means it may be of many times but people students get confused see it is compulsory that one of the side should be hanging okay so if my support is here that is also a instead of this support if it is shifted to this that is also overhang because it is hanged at this side same way if this support is shifted to here then also this beam is overhang because it is hanged at this side so overhang are of basically three types hanging is required any of one of the side huh? this is not overhang because see the supports are this supports are at corner so this is the difference between overhanging beam and simply supported beam okay don't get confused understood next now we have some different types of beam basically it is not useful for mechanical but for civil it is required continuous beam more than one support or more than two supports are continuous this may be 3 4 5 next is fixed what is fixed beam it is fixed at both ends just like cantilever two cantilevers in short next type is cantilever simply supported also known as propped beam so what is propped beam additional one support at the bottom next okay now come back to your support so what is this it's a roller type of support first type of support both the supports are roller only huh? this may be vertical means roller may move vertical roller may move horizontal roller may be inclined all are your roller support be careful there is only one reaction okay I will tell you one thing how to keep in mind there are one reaction two reaction or three reaction okay just see this roller ko dekho kitne direction mein wo ghum sakta hai basically there are three motions first one is horizontal
सेकेंड वन इज वर्टिकल, थर्ड वन इज मोमेंट, वेदर इट विल मूव क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज. इन दिस बीम्स चैप्टर वी नेग्लेक्ट दिस हॉरिजॉन्टल, नेवर कंसिडर द हॉरिजॉन्टल मूवमेंट. वी आर ओनली हैविंग टू नाउ, वर्टिकल एंड मोमेंट. सो लेट अस कम बैक टू द रोलर फर्स्ट. रोलर को कितना सपोर्ट रहेगा? एक. क्यों एक सपोर्ट रहेगा? क्योंकि वो एक ही डायरेक्शन में घूम सकता है. ओके सॉरी, वो एक डायरेक्शन में नहीं. क्या रोलर ऐसे घूम सकता है? हाँ घूम सकता है. क्या रोलर मोमेंट ले सकता है? ले सकता है. बट ये रोलर नीचे जा सकता है? नहीं जा सकता. डैट इज़ वाई वी हैव अ रिएक्शन हियर. सिमिलरली इस रोलर को देखो, ये रोलर इधर जा सकता है? जा सकता है, इसीलिए रिएक्शन नहीं है. मोमेंट ले सकता है? ले सकता है, इसलिए रिएक्शन नहीं है. क्या ये रोलर इधर ऐसे जा सकता है? नहीं, इसीलिए इधर रिएक्शन है. तो सिमिलरली जस्ट कीप इन माइंड द कॉन्सेप्ट ऑफ दिस एंड देन वी विल मूव अहेड. यू नो दिस थिंग एक्चुअली, जस्ट आई एम ट्राइंग टू गेट इट. नेक्स्ट इज हिंज्ड और पिन सपोर्ट. ओके तो सेम वे पिन जॉइंट और हिंज जॉइंट दरवाजे में रहता है. देखो दरवाजे का जॉइंट हॉरिजॉन्टली मूव हो सकता है? नहीं, इसीलिए सपोर्ट है. वर्टिकली मूव हो सकता है? नहीं, इसीलिए सपोर्ट है. बट मोमेंट हो सकता है ना, दरवाज़ा ओपन ओपन क्लोज होता है, सो इट्स अ मोमेंट. टॉप व्यू से देखो मोमेंट होता है, उसको कपल होता है या टर्न ले रहा है, वो मोमेंट हो रहा है. सो दैट इज़ वाई देर इज देर आर टू सपोर्ट्स. नेक्स्ट वन इज सॉरी यस नेक्स्ट टाइप ऑफ सपोर्ट इज फिक्स्ड सपोर्ट. सो फिक्स्ड मीन्स कैंटिलीवर वी हैव सीन. सो फिक्स में देखो, क्या वो हॉरिजॉन्टली मूव हो सकता है? नहीं हो सकता. वर्टिकली मूव हो सकता है? नहीं हो सकता. मोमेंट हो सकता है? नहीं हो सकता. इसीलिए देर आर थ्री सपोर्ट्स और थ्री अननोन्स. गेटिंग? दरवाजे का छत देखो, जो दरवाजे के ऊपर निकला हुआ रहता है एक साइड से. बालकनी देखो, चलो लेट अस टेक एन एग्जांपल ऑफ बालकनी इन द थिएटर. एक साइड से फिक्स होता है, ये ऐसा निकला हुआ रहता है, दिस इज फिक्स्ड. यहाँ हम लोग बैठे हुए रहते हैं. तो ये मूव हो सकता है हॉरिजॉन्टली, वर्टिकली? नहीं ना. कपल भी हो सकता है, मोमेंट हो सकता है? नहीं. सो इसीलिए देर आर थ्री अननोन्स टू दिस फिक्स्ड और कैंटिलीवर. अंडरस्टूड? सो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यू शुड कीप इन माइंड. ओके रोलर इज हैविंग वन सपोर्ट, हिंज आर हैविंग टू सपोर्ट्स, एंड कैंटिलीवर और फिक्स्ड साइड हैज हैविंग टोटल थ्री रिएक्शंस, वन हॉरिजॉन्टल, वन वर्टिकल एंड वन मोमेंट. ओके लेट अस स्टार्ट विद अ टॉपिक. एक्चुअली देर आर वेरियस मेथड्स टू कैलकुलेट द स्लोप एंड डिफ्लेक्शन. फर्स्ट वन इज कॉन्जुगेट बीम मेथड, मोमेंट एरिया मेथड, कैस्टिग्लिआनोज मेथड. बेसिकली दीज थ्री आर द मेथड्स यूजफुल फॉर सिविल इंजीनियरिंग. ओके बट फॉर मैकेनिकल इट इज़ नॉट इन सिलेबस. फॉर सिविल दे आर हैविंग इन लेटर यूनिट्स, यूनिट टू, यूनिट थ्री. Currently we are dealing with macules, so we are only stick with it only. So macules, it work on the basic principle. If the loading condition changes along the span of the beam, there is corresponding change in moment. So load is directly proportional to moment. ये देखो, just so this is a beam. यहाँ लोड रहेगा तो क्या होगा? मोमेंट कम होगा. क्यों? क्योंकि सपोर्ट के पास में है, सपोर्ट से पास में है. यहाँ लोड रहेगा तो ज़्यादा होगा, सेंटर में होगा तो ज़्यादा होगा. फिर इधर अपना इस साइड सपोर्ट की तरफ जाने लगा तो अगेन इट बिकम लेस. ठीक है. सो बेंडिंग इक्वेशन, बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन इज ऑलवेज चेंजिंग बिकॉज ऑफ लोड. बेस्ड ऑन दिस कॉन्सेप्ट दिस पर्टिकुलर चैप्टर इज वर्किंग. फॉर दिस चैप्टर वी हैव टोटल सॉरी
बेसिक इक्वेशंस आर देयर. सो दिस इज द फर्स्ट इक्वेशन, ई आई डी टू वाई बाई डी एक्स स्क्वायर. ठीक है, इट्स अ डेरिवेटिव, डी टू वाई बाई डी एक्स स्क्वायर है. यस, डबल डेरिवेटिव. वेयर कैपिटल ई इज मोमेंट ऑफ इनर्शिया, यंग्स मॉडुलस. वॉट इज कैपिटल आई? मोमेंट ऑफ इनर्शिया. ओके, वॉट इज आई फॉर्मूला फॉर रेक्टेंगल? बी डी क्यूब बाय ट्वेल्व, डी बी क्यूब बाय ट्वेल्व. सर्कल पाई बाय 64 डी रेज टू 4. करेक्ट करेक्ट. सो दिस इज द बेसिक इक्वेशन फॉर मैक्यूलीज मेथड. ई आई डी टू वाई बाय डी एक्स स्क्वायर इज नथिंग बट अ बेंडिंग मोमेंट. सो इफ वी इंटीग्रेट वी विल गेट दिस. इंटीग्रेशन ऑफ इंटीग्रेशन ऑफ डबल डेरिवेटिव इज सिंगल डेरिवेटिव. ओके, इफ देर इज थ्री टाइम्स डी थ्री वाई बाई डी क्यूब डी एक्स क्यूब, इफ यू इंटीग्रेट इट इट बिकम टू, डबल डेरिवेटिव डी टू वाई. देन अगेन इट विल, इफ यू इंटीग्रेट दिस इट बिकम सिंगल डेरिवेटिव जस्ट लाइक डी वाई बाई डी एक्स. अगेन इफ यू इंटीग्रेट इट इट बिकम नो डेरिवेटिव, जीरो डेरिवेटिव. ओके, इट्स अ रिवर्स. सो हियर वी आर सेइंग ई आई डी वाई बाई डी एक्स एज अ स्लोप. Next is EIY. We have again integrated. So EIY is equal to deflection. So these three are the basic equations used in Maculis. Do not get confused. Just keep in mind. We will go into the numerical and we will see this. We must know this. EID3Y by DX cube is shear force. EID4Y by DX raised to 4 is equal to rate of loading of UDL, that is small w. Yes, this is very important. This is very important. Everybody, please draw it. What is it? Just I will tell you. See, this is a section. There are two side, left side and right side. Okay, let us talk with. First, I will talk with talk about shear force. Section ke left side mein agar force upar jata hai to plus. नीचे जाता है तो माइनस. सिमिलरली सेक्शन के राइट साइड में अगर फोर्स ऊपर जाता है तो माइनस, नीचे आता है तो प्लस. यही है यहाँ पे, जस्ट चेक इट. सो दीज आर द साइन कन्वेंशंस फॉर शियर फोर्स. सिमिलरली वी हैव अ साइन कन्वेंशंस फॉर बेंडिंग मोमेंट्स ऑल्सो. दिस इज अबाउट द बेंडिंग मोमेंट. सो सिंपल सेक्शन. ज़्यादा ये डायग्राम ध्यान रखने की जरूरत नहीं, जो मैं बता रहा हूँ वो भी अगर आप लोगों ने ड्रॉ कर लिया तो इट विल बी सफिशिएंट. सेक्शन के लेफ्ट साइड में अगर क्लॉकवाइज जा रहा है तो प्लस, एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है तो माइनस, ये लेफ्ट साइड के लिए. और इसका एग्जैक्ट उल्टा होता है राइट साइड में. ये कौन सी डायरेक्शन है, क्लॉकवाइज के एंटी क्लॉकवाइज? सो इट्स एन एंटी क्लॉकवाइज. एंटी क्लॉकवाइज रहेगा तो प्लस रहेगा, और क्लॉकवाइज रहेगा तो यहाँ पे माइनस रहेगा. ठीक है, क्लियर ना? करेक्ट. बट इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो जाएगा. इसको मैं समराइज कर देता हूँ, जो हम यूज़ करेंगे बस उतना ही ध्यान में रखो. डू नॉट गेट कन्फ्यूज्ड. देखो, ऑलरेडी वी हैव डिस्कस कि ई आई डी टू वाई बाई डी एक्स स्क्वायर इज बेंडिंग मोमेंट. ये इक्वेशन हमको लेना है, इसलिए फॉरगॉट अबाउट योर शियर फोर्स. अभी हम सिर्फ बेंडिंग मोमेंट पे फोकस करेंगे. सिंपल, सेक्शन के लेफ्ट साइड में देखना है अगर क्लॉकवाइज जा रहा है तो प्लस, एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है तो माइनस. ऑलरेडी हम लोगों को पता है, या आपको अगर नहीं पता होगा तो ध्यान में रखो कि बेंडिंग मोमेंट लेफ्ट साइड में लो या राइट साइड में लो, आंसर हमेशा सेम आता है. तो मैं हमेशा लेफ्ट साइड में ही लूँगा. अगर बार बार लेफ्ट राइट करते रहोगे तो साइन कन्वेंशन में गड़बड़ हो सकता है. इसलिए नो नीड टू रिमेंबर ऑल द थिंग्स, सिर्फ एक साइड का ध्यान में रखो, आंसर वही आता है. लेफ्ट साइड से सॉल्व करो या राइट साइड से. सेक्शन का लेफ्ट साइड प्लस, राइट साइड माइनस. लेफ्ट साइड का क्लॉकवाइज रहा तो प्लस, एंटी क्लॉकवाइज रहा तो माइनस. ठीक है, बोर तो नहीं हो रहा ना? एक्चुअली बेसिक्स है इसीलिए मैं बता रहा हूँ, क्योंकि आगे हम लोगों को कंटिन्यू करना होगा इसी तरीके से. ठीक है, ये सब नोट डाउन करते जाइए आप लोग. सो नेक्स्ट, यस, नाउ लेट अस स्टार्ट विथ अवर टॉपिक. ओके, न्यूमरिकली. थियरी बहुत बोर हो गया, अब हम लोग न्यूमरिकली जाएंगे. ये देखो, एक बीम है, आर ए आर बी को सपोर्ट है, एक 45 किलो न्यूटन का पॉइंट लोड या कॉन्सेंट्रेटेड लोड है 2 मीटर डिस्टेंस पे, और पूरा बीम का लेंथ है 5 मीटर.
ओके, सो इस चैप्टर में ना स्टेप बाय स्टेप हमेशा वही चीज़ें फॉलो करनी होती है. तो व्हाट इज द फर्स्ट स्टेप? रिएक्शन लिख लो. स्टेप वन इज कैलकुलेशन ऑफ रिएक्शन, करेक्ट. चलो नाउ व्हाट इज द बेसिक कॉन्सेप्ट, जस्ट फोकस हियर. ठीक है, अगले 10 से 15 मिनट ध्यान दोगे तो एवरीथिंग विल बी सिंपल. एक प्रॉब्लम समझ गया तो सभी प्रॉब्लम्स वैसे ही होंगे, जस्ट थोड़ा थोड़ा करेक्शंस करना होगा कॉन्सेप्ट्स में. ठीक है, इंप्रूवमेंट करनी होगी. चलो, हाउ मेनी सेक्शन टू दिस बीम इज हैविंग? कितना सेक्शन है? दो सेक्शन है, ए टू सी एंड सी टू बी. कितना स्पैन है? दो स्पैन है, मीन्स दो सेक्शन है, करेक्ट. तो ऐसे सेक्शंस कितना है? अगर तीन चार सेक्शंस रहे तो काउंट कर लीजिएगा. तो ए सी इज वन सेक्शन, सी बी इज वन सेक्शन. डोंट मेक इट ए बी इज अनदर सेक्शन. ए सी इज एक, सी बी दूसरा है, बस आजू बाजू के गिनना है. गॉट इट? टू सेक्शंस, गुड. व्हाट इज द फर्स्ट सेकेंड रूल? जब रिएक्शन निकालने के बाद ड्रॉ अ सेक्शन लाइन. एक सेक्शन लाइन ड्रॉ करना है. कहाँ ड्रॉ करना है? एक्सट्रीम राइट सेक्शन को. एक्सट्रीम राइट मतलब क्या? कितने सेक्शन थे? दो सेक्शन थे, दो सेक्शन थे, ए सी एंड सी बी. इसमें राइट वाला कौन सा है? ये राइट वाला है. यहाँ एक सेक्शन लाइन ड्रॉ कर दो. सेक्शन लाइन इमेजिनरी लाइन होता है, सेक्शन लाइन ड्रॉ कर देना एक्सट्रीम राइट में. लिख लीजिए हम. ओके, ड्रॉ सेक्शन लाइन एट राइट, ड्रॉ सेक्शन लाइन एट एक्सट्रीम राइट. सो देखो इस प्रकार से दिखेगा, करेक्ट. एक्स हमारा रहेगा हमेशा, ध्यान देना. और एक और चीज लिख लो और याद भी रखो अब. ठीक है, वॉट इज इट? ड्रॉ अ सेक्शन लाइन ऑन एक्सट्रीम राइट साइड ऑफ द सेक्शन और उसका डिस्टेंस लेफ्ट साइड से लेके सेक्शन तक का, मीन्स ए से लेके सेक्शन तक का स्मॉल एक्स रहेगा. ठीक है, व्हाट इज स्मॉल एक्स? इट इज अ डिस्टेंस बिटवीन सेक्शन एंड सपोर्ट. लेफ्ट सपोर्ट से ही हम लोग ले रहे हैं, ये ध्यान रखो. लेफ्ट राइट बार बार चेंज मत करो. सिंपली सपोर्टेड और ओवरहैंग बीम के लिए हम लोग लेफ्ट साइड ही लेंगे. सो व्हाट इज स्मॉल एक्स? इट इज अ डिस्टेंस फ्रॉम ए टू एक्स. ए से डिस्टेंस गिनना है एक्स तक, दैट इज स्मॉल एक्स. नेक्स्ट, तो यस, एक बार सेक्शन लाइन आ जाने के बाद राइट साइड का छोड़ दो, बिकॉज हम लोगों को ऑलरेडी यू नो डैट कि लेफ्ट साइड राइट साइड आंसर एक ही आता है. एंड फॉर मैक्यूलिस आई एम यूजिंग ओनली लेफ्ट साइड. राइट साइड से भी लिया तो वही होगा, उसलिए उसके लिए कॉन्सेप्ट अलग होंगे, मैं बताऊंगा आगे, डोंट वरी. अभी आप लोग बस इसी पे ध्यान दीजिए जो मैं बता रहा हूँ. सॉरी, सो सेक्शन के बाद फॉरगॉट अबाउट राइट साइड. अब राइट साइड को भूल जाओ, ठीक है, फॉरगॉट. सिर्फ लेफ्ट लेफ्ट साइड पे फोकस करो. सो योर बीम विल लुक लाइक दिस, गॉट इट? चलो नाउ वी शुड राइट डाउन द इक्वेशन. स्टार्ट करें, ध्यान दो. हाँ, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. एक प्रॉब्लम समझ गया मतलब हो गया, यू अंडरस्टूड एवरीथिंग, दैट्स इट. चलो, सो अब इक्वेशन लिखेंगे. यस, सो हाउ मेनी लोड? सेक्शन के लेफ्ट साइड में गिनो कितना लोड्स हैं या रिएक्शंस हैं. एक, दो, दो है. उसी का बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन लिखना है, दैट्स इट. अगर चार फोर्सेस होते हैं तो चार लिखते हैं, पांच होते हैं तो पांच लिखते हैं. ठीक है, तो यहाँ से लेकिन डिस्टेंस गिनना है. कीप इन माइंड ये सेक्शन इसीलिए लिया है कि यहाँ से मुझे डिस्टेंस गिनना है. गिनो, हाउ मेनी फोर्सेस? टू फोर्सेस. पहले हम लोग डायरेक्शन चेक कर लेते हैं, कौन सा फोर्स कैसे जा रहा है. ये रिएक्शन था तो ये ऐसा ही जाएगा, पॉइंट की तरफ हम लोगों को लेना है. ठीक है, पॉइंट हमेशा फिक्स होता है, मोमेंट एट पॉइंट इज फिक्स. सो ये पॉइंट की तरफ जाएगा, देखो, तो इट्स मूविंग क्लॉकवाइज. ये लोड है, ऐसा ही जाएगा पॉइंट की तरफ, तो इट्स बिकम नेगेटिव. ये फोर्स कुछ ऐसा जाके ऐसा नहीं हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा. सो इसीलिए, और ये फोर्स भी ऐसा हो के ये ऐसा जाके ऐसा नहीं टर्न हो जाएगा. अंडरस्टूड ना? सो
this is clockwise and this is anti-clockwise. So this is positive, this is negative. हम लोगों ने पिछले बार convention लिखा हुआ था कि section के left side में clockwise जा रहा है तो positive, anti-clockwise जा रहा है तो negative. और सभी distances फिर तुम लोग x ले लो. तो x लेके पहला मैं लेता हूँ RA तक का distance, ये distance, तो ये distance है x. तो RA into x हो जाएगा, clockwise जा रहा है तो plus, और ये 45 का एंटी क्लॉकवाइज जा रहा था इसीलिए माइनस. अब लेकिन मुझे डिस्टेंस कौन सा लेना है, एक्स लेना है. तो एक्स लेके यहाँ तक का सिर्फ इतना ही डिस्टेंस चाहिए. कैसे ले लोगे, ये पूरा एक्स है, एक्स में से इतना माइनस कर दो तो यू विल गेट दिस डिस्टेंस. पूरा एक्स है, एक्स में से ये माइनस कर दो. क्यों ये माइनस करना है, क्योंकि मुझे फोर्स इंटू डिस्टेंस चाहिए और डिस्टेंस अभी एक्स पॉइंट से चाहिए. तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कैसे निकालेंगे, तो ये पूरा एक्स, इसमें से ये माइनस करो तो मुझे ये डिस्टेंस मिल जाएगा. ठीक है, कोई ऐसा मत बोलना कि सर ये टू है, ये थ्री है, फाइव हो गया. अब ये थ्री का हाफ मतलब 1.5, तो इतना डिस्टेंस 1.5 हो गया. नो, इस सेक्शन लेते समय हमको कहीं भी ले सकते हैं, हम यहाँ ले सकते हैं, यहाँ ले सकते हैं, यहाँ ले सकते हैं. इट्स अ रैंडम सेक्शन, नॉट एट सेंटर. सो मुझे इतना डिस्टेंस चाहिए था, बस इतना मैं निकालूंगा विद द हेल्प ऑफ दिस एक्स. तो एक्स में से ये टू माइनस किया तो ये डिस्टेंस मिल जाएगा एंड यू विल गेट अ डिस्टेंस. अंडरस्टूड, नीचे जा रहा है इसीलिए एंटी क्लॉकवाइज. सो जस्ट सी इट, ई आई डी टू वाई बाई डी एक्स स्क्वायर. देखो अच्छे से, आर ए इंटू एक्स एंड 45 इंटू एक्स माइनस टू, है ना, ऐसा ही होगा ना. ये देखो पूरा एक्स था, एक्स में से टू माइनस किया तो आई विल गेट एट दिस डिस्टेंस. तो सॉरी, ये पूरा एक्स था, एक्स में से अगर मैं इतना माइनस कर देता हूँ तो मेरे को इतना डिस्टेंस मिलेगा. मुझे यही चाहिए था, पॉइंट से एक्स पॉइंट से लेके सी तक का डिस्टेंस आई वांट, तो एक्स माइनस टू. ये समझ गया क्या सबको, बस इफ़ यू अंडरस्टैंड दिस दैट इज़ ओके. तो फोर्स इनटू डिस्टेंस, सभी डिस्टेंस एक्स पॉइंट से, फोर्स अगर क्लॉकवाइज मोमेंट दे रहा होगा तो प्लस, एंटी क्लॉकवाइज दे रहा होगा तो माइनस. फोर्स को पॉइंट के डायरेक्शन में रोटेट करो, पॉइंट को फिक्स रखो, फोर्स को मूव करो. पॉइंट को फिक्स रखो, फोर्स को रोटेट करो. पॉइंट को फिक्स रखो, फोर्स को रोटेट करो. लिख कर रख लो अगला अगर चाहिए तो. अंडरस्टूड, चलो. सो यू अंडरस्टूड एवरीथिंग, हो गया. बस स्लोप डिफ्लेक्शन में यही है, ये इक्वेशन लिखते आ गया कि बात खत्म. सो जस्ट रिमेंबर, ei d2y by dx square इज इक्वल टू बेंडिंग मोमेंट. सो बीम का जो भी बेंडिंग मोमेंट होगा जस्ट राइट डाउन इट. नेक्स्ट आई वॉन्ट अ स्लोप. सो हाउ टू गेट द स्लोप, जस्ट रिमेंबर ई आई डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू स्लोप. सो जस्ट इंटीग्रेट दिस. सो जस्ट ई आई इज एज इट इज, जस्ट सी ई, वॉट इज ई, मॉडल्स ऑफ इलास्टिसिटी. वॉट इज आई, मोमेंट ऑफ इनर्शिया. डबल डेरीवेटिव का अगर इंटीग्रेशन करोगे तो सिंगल डेरीवेटिव मिलेगा. ओके, नाउ इंटीग्रेशन इज वेरी इंटरेस्टिंग. नेक्स्ट रूल लिख लो आप लोग, डू नॉट ओपन द ब्रैकेट वाइल इंटीग्रेशन. देखो सादे हमारे मैथमेटिक्स में इंटीग्रेशन कैसे होता है, 45 इंटू एक्स माइनस टू का हम लोग इंटीग्रेशन कैसे करेंगे, पहले ब्रैकेट ओपन करेंगे, 45 एक्स माइनस 90 और फिर उसका इंटीग्रेशन, 45 इंटू एक्स स्क्वायर बाय टू माइनस 90 एक्स. गॉट इट, बट दैट इज़ रॉन्ग. यहाँ ऐसे नहीं करना है, यहाँ ब्रैकेट को ओपन नहीं करना है. क्यों ओपन नहीं करना है, जस्ट रिमेंबर व्हाट इज दिस एक्स माइनस टू, एक्स माइनस टू क्या था, इट्स अ डिस्टेंस. तो वी कैन नॉट सेपरेट द डिस्टेंस, वी कैन नॉट सेपरेट एक्स माइनस टू, ऐसे सेपरेट नहीं करना है. दिस इज द रूल ऑफ मैक्यूलिस, मैक्यूलिस ने बताया, यू हैव टू फॉलो इट. गॉट इट. सो जस्ट सिंपली एड द पावर एंड डेट्स इट. एक पावर बढ़ाओ और उसी से डिवाइड करो. सो आर ए
एक्स का एक पावर, यहाँ पहले वन था, एक पावर बढ़ाया स्क्वायर डिवाइड बाय टू प्लस। अच्छा दिस इज अगेन वन मोर कॉन्सेप्ट, रूल में लिख लो कि जनरली हम लोग इंटीग्रेशन करते हैं तो प्लस सी लिखते हैं ना, यहाँ पे भी प्लस सी लिखना है, बट मैक्यूलीज ने बताया कि हाँ सिंस हम पहली बार इंटीग्रेशन कर रहे हैं इसीलिए पहले टर्म के बाद लिखना है, जब हम दूसरी बार करेंगे तो दूसरी टर्म के बाद। ध्यान में रखो जनरल मैथमेटिक्स में सी लास्ट में होता है, बट ये स्लोप एंड डिफ्लेक्शन के चैप्टर में सी जो है, या सी वन बोल रहे हैं, सी वन सी टू, क्योंकि एक से ज़्यादा बार हम इंटीग्रेशन करेंगे तो उसको हम लोग ध्यान में रखेंगे। करेक्ट, तो सिंपल प्लस सी वन लिख दिया, माइनस 45 वैसे के वैसे, यहाँ पावर वन था, एक पावर बढ़ाया उसी को डिवाइड किया, तो अगर यहाँ स्क्वायर होता तो क्यूब डिवाइड बाय 3, एक्स माइनस टू स्क्वायर ही है, इंटू टू नहीं है, इट्स अ स्क्वायर, एक्स माइनस टू स्क्वायर बाय टू। सो दिस इज, वॉट इज दिस, दिस इज अ बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन, वॉट इज दिस, दिस इज अ स्लोप इक्वेशन, तो इफ यू इंटीग्रेट अर bending moment we will get slope and slope is represented by dy by dx that I have already told you. Next, again integrate, so what you get, ra x square ka dekho, x cube by 3 and x cube by 3, ek power badhao, x cube aa gaya by 3, 3 into 2, 6. Similarly c1 ka integration hota hai, 2 का इंटीग्रेशन होता है 2x, 4 का इंटीग्रेशन होता है 4x, तो c1 का इंटीग्रेशन c1x, और देखो सेकेंड टाइम इंटीग्रेशन किया है इसीलिए दो टर्म के बाद ओके, दो टर्म के बाद वी आर हैविंग दिस c2। ठीक है, तो सी सी वन एक्स प्लस सी टू, सिमिलरली देखो 45 इज एज इट इज, एक्स माइनस टू एक पावर बढ़ाओ, इट्स अ क्यूब डिवाइड बाय 3, 3 टू जा 6, सो दिस इज नथिंग बट अ डिफ्लेक्शन इक्वेशन। सो सिंपल लॉजिक ध्यान में रखो, ई आई डी टू y by dx square is nothing but bending moment, अगर bending moment को integrate करते हैं तो slope मिलता है, slope को integrate करते हैं तो deflection मिलता है, do not open the brackets, it is the Mackey-Lewis rule। ठीक है, इतना समझ में आ गया, बस you have understood। चलो एक quickly एक numerical ले लेते हैं तो समझते हैं last तक क्या होगा। ओके चलो, सो आई थिंक ये इक्वेशन बात का भी आ गया है, लेट इट बी। नेग्लेक्ट, सो व्हाट इज इट, इट्स अ सिंपली सपोर्टेड बीम, दो लोड है 48 और 40 किलो न्यूटन के, रिएक्शन निकाल पाएंगे आई थिंक। ठीक है, रिएक्शन क्या हो जाएगा, मोमेंट एट ए लोगे तो 48 into 1 plus 40 into 3 minus RB into 6। हमेशा ध्यान में रखो मैं सिर्फ यही कन्वेंशन लूंगा, मोमेंट में क्लॉकवाइज पॉजिटिव एंटी क्लॉकवाइज नेगेटिव, समेशन एफ आई के लिए जो फोर्सेज ऊपर जा रहे हो प्लस, जो नीचे जा रहे हो माइनस, इन सम बुक्स इसका उल्टा होता है बट फॉरगॉट अबाउट अदर बुक्स, जो हम लोग कर रहे हैं उसको ध्यान दो आप लोग। ठीक है, सो फॉर मोमेंट आई एम टॉकिंग। चलो तो रिएक्शन इफ यू कैलकुलेट तो यू विल गेट आर बी इज इक्वल टू 28 एंड आर ए इज इक्वल टू 60। ठीक है, सिंपल है। ओके नाउ स्टार्ट अवर क्वेश्चन, जस्ट राइट डाउन अ क्वेश्चन इफ यू वॉन्ट, डिटरमाइन द स्लोप एंड डिफ्लेक्शन एट सी एंड डी, डिटरमाइन द स्लोप एंड डिफ्लेक्शन एट सी एंड डी, सी और डी पे डिफ्लेक्शन एंड स्लोप पूछा हुआ है, दोनों चीजें पूछी हुई है, फुल न्यूमरिकल है ये, पूरा कवर करेंगे हम लोग इसमें। चलो, व्हाट इज द फर्स्ट स्टेप, रिएक्शंस दैट यू हैव डन इट, सेकंड स्टेप क्या है, सेक्शन लेना है, पहले मुझे बताओ हाउ मेनी सेक्शंस, तीन सेक्शंस है बीम में, ए टू सी, सी टू डी एंड डी टू बी, विच वन इज राइट सेक्शन, सबसे राइट वाला सेक्शन कौन सा है, डी टू बी,
इसीलिए मैं क्या करूँगा, वहाँ पे ही सेक्शन लाइन लूँगा एंड लेट दिस सेक्शन इज एट अ डिस्टेंस ऑफ स्मॉल एक्स, स्मॉल एक्स डिस्टेंस पे है, ठीक है, ध्यान रखो। सो बीम विल लुक लाइक दिस। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, जस्ट नेगलेक्ट द राइट हैंड साइड, राइट हैंड साइड को नेगलेक्ट कर देंगे, ठीक है। क्यों नेगलेक्ट कर देंगे, क्योंकि ऑलरेडी ये लोड का इफेक्ट आर ए पे आ ही चुका है, सो नो नीड ऑफ टेकिंग राइट साइड। सिर्फ सेक्शन से लेफ्ट साइड, सिर्फ सेक्शन से लेफ्ट साइड का ही पार्ट हम लोग कंसिडर करते हैं, बाकी का नेगलेक्ट कर दो, बिकॉज हमारा बीम जो होता है वो इक्विलिब्रियम में होता है, तो कोई भी पॉइंट पर अगर हम कैलकुलेशन करेंगे तो यू विल गेट द सेम आंसर। ठीक है, सो दिस इज द फाइनल बीम विच वी नीड, करेक्ट। सो चलो लिखें इक्वेशंस। चलिए बीम थोड़ा नीचे चाहिए था, बट आई थिंक तुम लोग रिमेंबर करोगे। एक बार लोड्स देख लेते हैं ना, ये 48 का लोड है और ये 40 का लोड है, ठीक है, लेफ्ट साइड से 48 एंड 40। चलो बोलो, फोर्स इंटू डिस्टेंस, तो यहां से सारे डिस्टेंसेस गिनना है, ठीक है, गिनो। इस पॉइंट से हाउ मेनी फोर्सेस, थ्री, वन इज आर ए, वन इधर एक सी पे जो 48 का था और इधर एक 40 का था, देर आर थ्री फोर्सेस, तो थ्री फोर्सेस मीन्स फोर्स इंटू डिस्टेंस, फोर्स इंटू डिस्टेंस, फोर्स इंटू डिस्टेंस। आर ए कैसे जाएगा, क्लॉकवाइज जाएगा, क्योंकि पॉइंट यहाँ है। ये कैसे जाएगा सी पॉइंट का, एंटी क्लॉकवाइज जाएगा। ये कैसे जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज जाएगा। सो ए का प्लस, ये माइनस, ये माइनस, एक्स की तरफ घुमाना है, ध्यान में रखो, तो डायरेक्शन ऑल्सो अंडरस्टूड। चलो अब देखते हैं डिस्टेंसेस, तो पहला हमको लेना है एक्स से लेके आर ए तक का डिस्टेंस, स्मॉल एक्स, इस पॉइंट से लेके आर ए तक का डिस्टेंस बताओ बरा कितना है, हाउ मच इज द डिस्टेंस, करेक्ट एक्स ही डिस्टेंस है, ये देखो यहाँ दिखाया हुआ है, एक्स से लेके ए तक का डिस्टेंस कितना है, इट्स ए स्मॉल एक्स, आर ए इंटू एक्स। नेक्स्ट मुझे चाहिए सेकेंड फोर्स का, सेकेंड फोर्स मतलब कहाँ है, सी पे, तो सी से एक्स तक का डिस्टेंस चाहिए, कैसे मिलेगा ये डिस्टेंस, तो आई नो ये पूरा डिस्टेंस जो है वो एक्स, एक्स में से अगर मैं ये वन माइनस कर देता हूँ तो आई विल गेट द डिस्टेंस। आया समझ में, क्या चाहिए मुझे, फोर्स इंटू डिस्टेंस। अब कौन सा फोर्स ले रहा हूँ, ये सी का फोर्स ले रहा हूँ, तो सी का फोर्स का डिस्टेंस फ्रॉम एक्स चाहिए मुझे, तो फ्रॉम एक्स मैं कैसे लूँगा, मेरे पास तो ये डिस्टेंस नहीं पता मुझे, तो मैं क्या करूँगा, टोटल एक्स डिस्टेंस लूँगा, माइनस वन करूँगा, तो आई विल गेट अ डिस्टेंस। मुझे अगर सिंपल है ना, अगर मुझे सी टू एक्स डिस्टेंस चाहिए तो मैं क्या करूँगा, ए एक्स माइनस ए सी करूँगा, ए टू सी डिस्टेंस, तो मुझे सी टू एक्स डिस्टेंस मिल जाएगा। फॉर्मूला नहीं है, बी केयरफुल। अगर मुझे ए टू एक्स डिस्टेंस चाहिए तो मैं क्या करूँगा, सॉरी ए एक्स टू सी चाहिए, तो टोटल माइनस ए करूँगा, मुझे लग रहा है समझ गया। नेक्स्ट ये डी वाला फोर्स ले लो, डी फोर्स से एक्स तक का डिस्टेंस ले लो, कैसे लेंगे, सिंपल, ये टोटल एक्स है, एक्स में से इस साइड का डिस्टेंस आप लोग माइनस कर दो, इस साइड का डिस्टेंस कितना है, थ्री, तो एक्स माइनस थ्री, गॉट इट। सो चलो इक्वेशन लिखेंगे तब पता चलेगा। देखो ई आई डी टू वाई डी एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू आर ए इंटू एक्स, क्लॉकवाइज जा रहा है इसीलिए प्लस, 48 माइनस में इतना ही डिस्टेंस चाहिए था, तो इस साइड का माइनस किया तो एक्स माइनस वन, तीसरा ये भी नीचे एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है, तो माइनस 40 इंटू एक्स माइनस थ्री, ठीक है, करेक्ट। नेक्स्ट इंटीग्रेटेड, तो ई आई डी टू वाई बाई डी एक्स स्क्वायर, एक्स का इंटीग्रेशन एक्स स्क्वायर बाई टू,
सिंस पहले बार इंटीग्रेशन कर रहे हैं तो फर्स्ट टर्म के बाद सी वन माइनस 48 एज इट इज़, डू नॉट ओपन द ब्रैकेट, तो एक्स माइनस वन का पावर है यहाँ वन, एक पावर बढ़ा है, स्क्वायर है ये, स्क्वायर डिवाइड बाई टू, माइनस 40 इंटू एक्स माइनस थ्री स्क्वायर डिवाइड बाई टू, सिंपल इंटीग्रेशन है। वापस एक और बार इंटीग्रेशन करो, क्या होगा इसका, ई आई वाई, बिकॉज डी वाई बाई डी एक्स का इंटीग्रेशन वाई, इसका एक्स स्क्वायर है तो इसका हो जाएगा एक्स क्यूब बाय थ्री, ये थ्री और ये टू बिकम सिक्स, सी वन का इंटीग्रेशन होगा सी वन एक्स, 48 का इंटीग्रेशन हो जाएगा, ये देखो फोर्टी एट का इंटीग्रेशन एक्स माइनस वन क्यूब बाय थ्री एंड थ्री एंड टू, थ्री टू ज़ा सिक्स, इसमें एक पावर ऐड करो डिवाइड बाय थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिमिलरली इधर भी एक पावर करो क्यूब डिवाइड बाय थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, अंडरस्टूड। सो ऐसे ध्यान में रखना है, बस दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। अब क्या करना है बोलो, हो गया, पहले स्टेप्स ध्यान में आ गए, फर्स्ट थिंग इज रिएक्शन, सेकंड स्टेप क्या था, सेक्शन लेना है एक्सट्रीम राइट में और बेंडिंग मोमेंट इक्वेशन लिखना है, सभी इक्वेशंस एक्स पॉइंट से डिस्टेंस लेके देखना है, जो क्लॉकवाइज है वो प्लस, जो एंटी क्लॉकवाइज है वो माइनस, फिर इंटीग्रेट किया, पहली बार इंटीग्रेट किया तो स्लोप, दूसरे बार इंटीग्रेट किया तो डिफ्लेक्शन, ठीक है। तो देर आर थ्री इक्वेशन, फर्स्ट इज मूवमेंट इक्वेशन, सेकंड वन इज स्लोप इक्वेशन, थर्ड वन इज डिफ्लेक्शन इक्वेशन, इक्वेशन के नाम भी ध्यान में रखो, बाद में लगेंगे। ओके चलो थोड़ा आगे मूव होते हैं, अब नेक्स्ट स्टेप इज बाउंड्री कंडीशंस, जहाँ पे हमको सी वन और सी टू का वैल्यू निकालना है। अच्छा वन मोर थिंग, ये सी वन सी टू जो है सफिक्स में है, सी सफिक्स वन सी सफिक्स टू कॉन्स्टेंट से, वो आ नहीं पाए ऊपर, नीचे नहीं जा पाए, सॉरी। चलो नाउ नेक्स्ट इज द बाउंड्री कंडीशन, तो अब मैंने स्टार्टिंग में तुम लोगों को एक चीज बताई थी, जस्ट आई वॉन्ट टू रिवाइंड इट अगेन, बोलो व्हाट इज डिफ्लेक्शन एट सपोर्ट, सपोर्ट को डिफ्लेक्शन कितना होता है, जीरो, यस करेक्ट, ए पॉइंट सपोर्ट है बी पॉइंट सपोर्ट है, ये दोनों पॉइंट पे डिफ्लेक्शन कितना होगा, जीरो, एंड डिफ्लेक्शन इन दिस टॉपिक इज रिप्रेजेंटेड बाय वाई, तो वाई का वैल्यू कितना है, जीरो, मींस ए पे वाई का वैल्यू कितना है, जीरो, बी पे वाई का वैल्यू कितना है, जीरो, जस्ट नोट डाउन, एक बार नोट कर लो बरा, करेक्ट। नेक्स्ट अब वापस रिमाइंड करो, व्हाट इज दिस एक्स, ये एक्स इतना था, ठीक है, कल को अगर मैंने सेक्शन ए डी पे ले लिया तो व्हाट इज द डिस्टेंस एक्स, ये सेक्शन को अगर मैंने डी पे रख दिया तो क्या होगा, मेरा ये धीरे धीरे डिस्टेंस कम होते जाएगा, फिर मेरा डिस्टेंस कितना बचेगा, थ्री, इसका मीनिंग क्या हुआ, एट डी एक्स का वैल्यू कितना हो गया, थ्री। सिमिलरली आप लोग ये काम करो, ये सेक्शन को सी पे रखो, यहाँ आया मेरा सेक्शन, डिस्टेंस गिनो, ये पहले एक्स यहाँ था, धीरे धीरे कम होते होते यहाँ आ गया, तो हाउ मच इज दिस डिस्टेंस, वन, तो हम बोल सकते हैं एट सी एक्स इक्वल्स टू वन, सी पे एक्स का वैल्यू कितना है, वन रहेगा, बी पे लेके जाओ इस सेक्शन को, सपोज ये ट्रैवल करते करते मेरा सेक्शन मूव हो रहा है और ये बी पे आ गया, अब बी पे डिस्टेंस गिनो कितना है, ये डिस्टेंस टोटल डिस्टेंस एक्स था, बट एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, क्योंकि वो सेक्शन वहां पहुंच गया, गॉट इट। वैसे ये सेक्शन को तो एट बी एक्स इज इक्वल टू सिक्स, सेम वे यू ब्रिंग दिस सेक्शन टू ए, एट ए बताओ, अभी ये जितना डिस्टेंस एक्स था, धीरे धीरे ये डिस्टेंस कम होते जाएगा और ये जो एक्स है ये क्या हो जाएगा, पूरा जीरो हो जाएगा, अंडरस्टूड। ध्यान रखो व्हाट इज एक्स, एक्स इज अ डिस्टेंस बिटवीन ए पॉइंट एंड एक्स पॉइंट, कल को मेरा ये ए एक्स पॉइंट डी पे आ जाएगा तो दिस डिस्टेंस बिकम थ्री, कल को ये अगर मेरा ए पे आ जाएगा सेक्शन तो धीरे धीरे देखो ना, पहले ये एक्स था फिर डी पे आया तो
थ्री हो गया, सी पे आया तो वन हो गया, धीरे धीरे कम होता जा रहा है, कम होता जा रहा है। अगर वो ए पे आ जाएगा तो कितना आ जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो एट ए एक्स इज इक्वल्स टू जीरो, ठीक है, ओके चलो। सो यही चीज़ तुम लोगों को ध्यान में रखो कि ए और बी पे सपोर्ट ज़ीरो होता है, सपोर्ट पे डिफ्लेक्शन ज़ीरो होता है, और एट ए एक्स इक्वल टू ज़ीरो, एट बी एक्स इक्वल्स टू सिक्स। यस, हम लोग यहाँ थे। सो वही लिखा है बाउंड्री कंडीशन, नेक्स्ट स्टेप इज बाउंड्री कंडीशन, एट ए एक्स इक्वल्स टू ज़ीरो, वाई इक्वल टू ज़ीरो, जैसे तुम लोगों ने लिखा हुआ था। और सिंस ए यहाँ पे वाई है, तो वाई मीन्स इट्स अ डिफ्लेक्शन, तो ये डिफ्लेक्शन के इक्वेशन में ये वैल्यू पुट करो, जस्ट चेक व्हाट यू विल गेट। पुट वाई इज इक्वल्स टू ज़ीरो, वी हैव पुट एक्स इक्वल्स टू ज़ीरो, वी हैव डन इट, सी वन इंटू ज़ीरो प्लस सी टू, यू पुट हियर ज़ीरो, ज़ीरो माइनस वन एंड ज़ीरो माइनस थ्री, ओके। सो राइट डाउन वन मोर रूल ऑफ मैक्यूलिस, जस्ट रिमेंबर व्हाट इज एक्स माइनस वन एक्स माइनस थ्री, ये एक्स माइनस वन और ये एक्स माइनस थ्री क्या था, डिस्टेंस था, ठीक है। सो हम लोगों ने डिस्टेंस को ओपन नहीं किया था, ब्रैकेट को क्यों ओपन नहीं किया था, क्योंकि वो डिस्टेंसेस थे, अलग सेपरेट नहीं कर सकते ऐसे। सेम थिंग यहाँ पे भी, जब व्हेन यू पुट योर ज़ीरो हियर, तो ज़ीरो रखने के बाद देखो क्या होता है, ज़ीरो माइनस वन, माइनस वन नेगेटिव हो रहा है, सो डिस्टेंस कभी नेगेटिव होता है क्या, नो। सो उस टर्म को नेग्लेक्ट करना है, वो टर्म ही नहीं लेना है, मतलब ये टर्म नेग्लेक्ट कर देना है। यहाँ भी पुट करो एक्स का वैल्यू ज़ीरो, ज़ीरो माइनस थ्री, माइनस थ्री करेक्ट, और बस फिर माइनस हो गया तो नेग्लेक्ट। तो द टर्म हुज ब्रैकेट्स आर नेगेटिव शुड बी नेग्लेक्टेड। वन मोर थिंग, ये पावर की तरफ ध्यान नहीं देना, अगर कल को ये पावर टू रहेगा तो भी नेग्लेक्ट ही करना है, ऐसे नहीं कहना है सर ज़ीरो माइनस वन माइनस वन माइनस वन का स्क्वायर पॉजिटिव वन, नो। आई एम ओनली इंटरेस्टेड इन डिस्टेंसेज, डिस्टेंसेज नेगेटिव हो गया अंदर तो नेग्लेक्टेड टर्म, एंड यहाँ पे हम लोगों ने सब रेड इससे डिनोट किया, इसीलिए मैंने वहाँ वैल्यू कोई पुट नहीं किया। सो आई थिंक देखो ये टर्म तुम्हारा ज़ीरो हो गया, ये भी ज़ीरो है, ये भी ज़ीरो है, तो यू विल गेट अ सी टू वैल्यू, एंड सी टू वैल्यू इज ज़ीरो। अप्लाई द सेकेंड बाउंड्री कंडीशन, ये फर्स्ट सी वन निकल, सी टू निकल गया, मैंने बताया था ना कि बाउंड्री कंडीशंस क्यों लेते हैं, सी वन सी टू का वैल्यू निकालने के लिए। नाउ मूव अगेन टू बी पॉइंट, मैंने बी का बाउंड्री कंडीशन तुम लोगों को बताया था, सो एट बी एक्स इक्वल्स टू सिक्स, वाई इक्वल टू ज़ीरो, करेक्ट ना। जब ये सेक्शन बी पे चले जाएगा तो वो पूरा डिस्टेंस हो जाएगा एक्स, एक्स का वैल्यू हो जाएगा सिक्स, और सिमिलरली वाई इक्वल टू ज़ीरो। सिंस वाई आया है तो फिर से डिफ्लेक्शन के ही इक्वेशन में पुट करो, यहाँ अगर डी वाई बाई डी एक्स रहेगा तो डी वाई बाई डी एक्स के इक्वेशन में, डी टू वाई बाई डी एक्स स्क्वायर रहेगा तो इस इक्वेशन में, समझ रहे हैं ना। हम लोगों ने कंडीशन कैसे लिया था, डिफ्लेक्शन इज ज़ीरो, तो इसलिए डिफ्लेक्शन के इक्वेशन में पुट करना है। सो जस्ट पुट इट व्हाट यू विल गेट, जस्ट चेक। देखो वाई का वैल्यू ज़ीरो, एक्स का वैल्यू सिक्स, ठीक है, गलती से यहाँ सिक्स है, सॉरी हम, इट्स अ सिक्स क्यूब बाय सिक्स, देन यहाँ पे सिक्स सी वन, सी टू का वैल्यू हम लोगों ने निकाला है ज़ीरो, फोर्टी एट, सिक्स माइनस वन, सिक्स माइनस थ्री, यहाँ पुट किया देखो ग्रीन कलर से दिया है, क्यों, क्योंकि सिक्स माइनस वन इज़ पॉजिटिव फाइव, सिक्स माइनस थ्री इज़ पॉजिटिव, सो वी हैव टू कंसिडर इट, ओके। तो क्या मिलेगा, वॉट यू विल गेट इट फ्रॉम हियर, देखो ये एक नंबर है, ये एक नंबर है, ये एक नंबर है, सो दिस माइनस दिस माइनस दिस विल गिव यू दिस वैल्यू, सम वैल्यू, उसको इस साइड लेके जाओ तो यू विल गेट अ वैल्यू ऑफ सिक्स सी वन इज इक्वल टू समथिंग, एंड डिवाइड बाय सिक्स यू विल गेट अ वैल्यू ऑफ सी वन, सी वन इज सिक्स थ्री पॉइंट थ्री थ्री, ठीक है, समझ में आया ना क्या करना है। इसका एक वैल्यू होगा लेट अस से फिफ्टी, ये ट्वेंटी, ये टेन, फिफ्टी माइनस ट्वेंटी माइनस टेन
फिर जो भी वैल्यू आएगा जस्ट टेक इट टू द लेफ्ट साइड, दैट इज़ द वैल्यू ऑफ सिक्स सी वन, डिवाइड बाय सिक्स यू विल गेट अ वैल्यू ऑफ सी वन। सिंपल कैलकुलेशन है, ध्यान में रखो, लिखा नहीं है, नेक्स्ट प्रॉब्लम्स में लिखूंगा मैं। सो नाउ यू गॉट द वैल्यू ऑफ सी वन एंड सी टू, दैट्स इट। दिस इज अबाउट दिस पर्टिकुलर न्यूमेरिकल, अंडरस्टूड? सो फर्स्ट इक्वेशन, इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन, पुट बाउंड्री कंडीशंस, ट्राई टू गेट द वैल्यू ऑफ सी वन एंड सी टू। सॉरी घूम गया क्या, एक सेकेंड। हम आज हम लोग थोड़ा स्लो ले रहे हैं क्योंकि एक फर्स्ट डे वन है, अगली बार अब देखो ना नेक्स्ट प्रॉब्लम हो जाएगा, बस ये समझ गया तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि बहुत लंबा लेक्चर हो रहा है सर का। ठीक है, लेट स्टार्ट विद द सेकंड। सो रिएक्शन आ जाएगा, कैसे निकालोगे रिएक्शन? सो दिस प्लस अच्छा वही प्रॉब्लम है, सॉरी। यस, हमारा क्वेश्चन अभी याद नहीं है क्या? हमारा क्वेश्चन था स्लोप एंड डिफ्लेक्शन एट सी एंड डी। तो हियर वी विल कैलकुलेट द डिफ्लेक्शन, तो डिफ्लेक्शन निकालेंगे। तो नाउ सी वन सी टू आने के बाद डिफ्लेक्शन निकालना पड़ेगा ना, डिफ्लेक्शन स्लोप हर पॉइंट पे। तो नेक्स्ट पोर्शन इज, ये प्रॉब्लम लेंदी है, मतलब इसमें हम लोगों ने सभी कुछ कवर किया है इसीलिए। सो जस्ट चेक द सी पॉइंट, वेर इज सी पॉइंट? सी पॉइंट इज हियर। तो एट सी मैंने बताया था, देखो एट सी एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, वन, लेफ्ट साइड से गिनना है। एट डी कितना हो जाएगा, थ्री। एट ए ज़ीरो। सो वैसे ही देखो, ये सेक्शन को सी पे लेके जाओगे तो सी पे एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, वन, डी पे टू, बी पे सिक्स। सो ये सेक्शन जो है वो ऐसे मूव होते रहता है। ओके, उतना ही चीज़ तुमको, तुम लोगों को समझना है। सो एट डिफ्लेक्शन एट सी एक्स इक्वल्स टू वन, और वी वॉन्ट अ डिफ्लेक्शन वैल्यू, इसलिए वाई का वैल्यू निकालना है। सी वन सी टू वी हैव, ये हमारा इक्वेशन था, पुराना ही इक्वेशन लिया हुआ है। अब इसमें सिंपल पुट द वैल्यू, क्या वैल्यू पुट करोगे? एक्स, एक्स का वैल्यू वन, सिंपल। एक्स का वैल्यू यहाँ वन पुट कर दो, यू विल गेट द आंसर। मुझे जिस पॉइंट पे चाहिए, अगर मुझे चाहिए कि भाई डी का डिफ्लेक्शन निकालो, तो डी पे एक्स का वैल्यू कितना है, थ्री, सिंपल। आई विल पुट थ्री, आई विल गेट अ डिफ्लेक्शन एट डेट पॉइंट। मुझे बी पे चाहिए तो बी का वैल्यू मैं पुट कर दूंगा, बी पे एक्स का वैल्यू कितना है, सिक्स, सिक्स पुट कर दो, तुमको उस पॉइंट का डिफ्लेक्शन मिल जाएगा। ए का चाहिए तो ए का एक्स का वैल्यू जीरो है। मुझे सेंटर पे चाहिए तो टोटल सिक्स है, सेंटर मतलब डी आ गया। वन फोर्थ पे चाहिए तो वन फोर्थ विल बी जो भी रहेगा, 1.5 एंड ऑल, वो पुट करते हो। सिंपल एक्स का वैल्यू पुट करो, क्यों? क्योंकि हमारा सारा इक्वेशन अब एक्स में कन्वर्ट हो चुका है, तो हमको सिर्फ एक्स का वैल्यू पुट करना है। तो इसमें पुट कर दो, जस्ट चेक, ये देखो, ठीक है। यहाँ पे एक्स का वैल्यू वन डाल दिया, यहाँ पे एक्स का वैल्यू वन डाल दिया, सी वन का वैल्यू आया था वो डाल दिया है। दिस इज द वैल्यू ऑफ सी वन एंड सी टू, पुराना ही प्रॉब्लम है। सी टू का वैल्यू जीरो, यहाँ डाला वन, वन माइनस वन, और ये वन माइनस थ्री देखो नेगेटिव आया, इसलिए लाल से मैंने दिखाया है, बट वी हैव टू नेगलेक्ट इट, नेगलेक्ट करना है उसे। सो नेक्स्ट स्टेप क्या हो जाएगा? बस सिंपल, देखो कैसे, ये एक नंबर आ जाएगा, दिस इज ऑल्सो नंबर, सो दिस माइनस दिस, ये तो जीरो हो गया, ये नेगलेक्ट हो जाएगा। सो ये दोनों का मल्टीप्लीकेशन, ये दोनों को सॉल्व किया तो यू विल गेट 153.33, एंड फाइनली यू विल गेट अ वैल्यू ऑफ वाई। सिर्फ ई आई को डिवाइड में ले लो, डिनोमिनेटर में। कई प्रॉब्लम में ई आई का वैल्यू दिया हुआ रहता है, यहाँ दिया हुआ नहीं था, इसीलिए उसे नेगलेक्ट कर दो। तो नेगलेक्ट इन द सेंस इन टर्म्स ऑफ ई आई आंसर आ जाएगा, जस्ट डिवाइड इट। ओके, व्हाट इज द यूनिट ऑफ डिफ्लेक्शन? इट्स यूनिट इज मीटर, बी केयरफुल, इट्स अ वर्टिकल डिस्टेंस। स्टार्ट कर, स्टार्टिंग का याद करो, इट्स अ वर्टिकल डिस्टेंस मीन्स इट्स अ डिफ्लेक्शन। नेक्स्ट, इट्स इन मीटर,
What is the next point? Deflection at D. Let us calculate the deflection at D. Same thing is there. We know the reaction. Deflection at D. At D, what is the value of X? 1. Very good. It's a 3. At C, it's X equals to 1. At D, it is X equals to 3. भूलो मत, हाँ ये ध्यान में रखो. सो ये हमारा इक्वेशन था, ये हमारा सी वन सी टू का वैल्यू है. सिंपल यू पुट हियर 3, डू नॉट पुट 1. ये 3 है, यहाँ 3 पुट करो, एक्स का जगह 3, एक्स क्यूब हो जाएगा वो. इट्स नॉट 33, एक्स क्यूब यहाँ पे 3. सी वन का वैल्यू पता था, डाल दिया. सी टू का वैल्यू 0 है, एक्स की जगह यहाँ 3 माइनस 1, 3 माइनस 3 0. हमारा ना ऑरेंज कलर मतलब वो टर्म 0 है, ग्रीन कलर मतलब वी हैव टू कंसिडर डैट वैल्यू, और जो रेड कलर में उसको नेग्लेक्ट करना है, मतलब नेगेटिव ब्रैकेट होगा तो ही हम लोगों ने रेड रखा हुआ है. तो ये भी तुम लोग एक कन्वेंशंस में ध्यान रख सकते हो. नेक्स्ट हो गया, क्या होगा इसमें? सिंपल, ये एक नंबर है, ये भी एक नंबर है, ये भी एक नंबर है, तीनों को सब्सट्रैक्ट कर. दिस माइनस दिस माइनस दिस किया तो यू विल गेट दिस. ये टर्म टू नेग्लेक्ट हो गया. एंड सिंपल यू जस्ट डिवाइडेड बाय ई है, यू विल गेट अ डिफ्लेक्शन एट डी. सो जस्ट राइट डाउन द डी एट द बिलो. तो डी वाई डी डिफ्लेक्शन एट डी. वाई मीन्स डिफ्लेक्शन. नेक्स्ट इज स्लोप. तो हाउ टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ स्लोप? नेक्स्ट इज स्लोप एट सी. आई थिंक this is yes slope. So what do you mean by slope? Slope means dy by dx. So you take dy by dx, okay, and you have to take slope equation. Be careful, deflection nikalte samay deflection equation, slope nikalte samay slope equation. So this was our equation which we have already seen, you can recall it. Simple, I want a slope at D, so I will put x equals to 3 here. Simple. Already I have told you that main thing is C1, C2. Simple. You just see. So what I have done? I have put here 3. So when I put here 3, x square, 3 square, C1. Here there is no C2. You just remember, no C2 in slope equation. You put here 3, 3 minus 1. Put here 3, 3 minus 3. So simply you club these three value, calculate that. So I've done step by step here, sorry. Iska value ho jayega 270 minus 163.33, iska value ho jayega 96. Ye neglect 0. It's 10.67. I want slope. Dy by dx is equals to, what is the unit? Radian. Why radian? It's an angle. It's an angle, no? Theta. Slope is an angle. So radian is the unit. No degree, huh? You can convert this radian into degree later on. Next, slope at C. So how to calculate a slope at C? Simple, I put x equals to 1 in slope equation. So this was our equation which we have already seen. Slope, simple, put x equals to 1. What is the mistake here? This should not be a green. We have to neglect this term, 1 minus 3 negative, so we have to neglect this term. So only there are two terms, 1, 2. This becomes 0, 1 minus 1, 0, so this becomes 0. Just check. So you have to do that correction also. And just divide by E, you will get a value. Okay, so similarly, we can calculate a slope and deflection at any point. If I want a slope and deflection at here, simply I should calculate this value, or they can give you the value. Yes, at x equals to 1.5, what is the deflection?
इफ आई वॉन्ट हियर फर्स्ट आस्क वॉट इज द वैल्यू ऑफ एक्स सिंपल पुट दैट वैल्यू इन स्लोप इक्वेशन यू विल गेट स्लोप डिफ्लेक्शन इक्वेशन यू विल गेट डिफ्लेक्शन दैट्स इट.